हेलो दोस्तों, ये मैंने मंगाया है ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से और ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो गाइस आप भी इसे मंगा सकते हो। अगर आपको ये अच्छा लगे तो सब्सक्राइब का बटन दबा देना। मैं अभी इसको धूप में रखूँगा और ये चालू हो जाएगा। देखो देखो ये किस तरह से चल रहा है। ये इस तरह गाड़ी में लग जाता है और धूप में ये पंखुड़ा घूमता रहता है इसका।